अपना केक इस टोकरी में रख देता हूँ, बाद में खाऊंगा। अरे जल्दी से नीचे जाता हूँ, ये केक तो बहुत टेस्टी लग रहा है। वाओ, मजा आ गया खा के। अब इस कैंडी को इसके अंदर रख देता हूँ, बाद में आकर खाऊंगा। अरे वाह कैंडी, ये तो बहुत टेस्टी है। वाओ, कैंडी खा के भी बहुत मजा आ गया। अब इस चॉकलेट को भी इसके अंदर रख देता हूँ। अरे मेरा केक कहाँ गया? अबे ये साला कौन खा रहा है? खा खा के मोटा हो गया है साला। रुको, तुम्हें अभी बताता हूँ। ये ले पानी, ये ले पानी, अब डूब मत जा साले। हा हा हा।